बरगढ़ पुलिस को बड़ सफलता। बरगढ़ पुलिस कब्जारे अंतरराज्य कफ सिरप रैकेट प्राय 1500 बोतल कफ सिरप जबत करिछि पुलिस। मोट 15 जन को भी पुलिस गिरफ्त करिछि। अभियुक्तों ठारू 5टी देसी पिस्तल सह 20टी गुली 5टी चारिचकिया गाड़ी एवं 50 निशा इंजेक्शन जबत करा जाइछि। बरगढ़ पुलिस को एक बड़ सफलता मिलिथिबार खबर सामना को आसुछि। बरगढ़ पुलिस कब्जारे अंतरराज्य कफ सिरप रैकेट वर्तमान पड़िछंती प्राय 1500 बोतल कफ सिरप जबत करिछि पुलिस। तेबे सबुठारु बड़ कथा हेउछि 15 जन को पुलिस गिरफ्त करिछि। अभियुक्तों ठारू 5टी देसी पिस्तल सह 20टी गुली 5टी चारिचकिया गाड़ी एवं 50 निशा इंजेक्शन जबत करा जाइछि। केवल जे चोरा कफ सिरप रैकेट रे माने सामिल थिले ता नुहे बड़ धरणर अपराधिक षडयंत्र मध्य एमानंके रचुथिले। 5टी देसी पिस्तल सह 20टी गुली 5टी चारिचकिया गाड़ी एवं 50 निशा इंजेक्शन एमानंक ठारू जबत करा जाइछि। 14 जन को अरेस्ट कराई ता भीतर 3 जन छत्तीसगढ़ रु अछि आउ बलांगीर जगत सिंहपुर जाजपुर और केन्द्रपाड़ा गोटे गोटे जन अच्छी बाकी 8 जन आम बरगढ़ अच्छी। तो टोटल सीजर होती 1500 बोतल कप सिरप 5टा कंट्री मेड पिस्टल विथ मैगजीन आउ 20 लाइव एम्युनिशन 3 एम्प्टी कार्टे सीज होती 16 मोबाइल फोन सीज होती आउ 5टा 4 व्हीलर सीज होती गाड़ी आउ केस होती 57,000 सीज होती। टोटल 15 जन को अरेस्ट कराई आउ फर्दर आमर 5टा टीम एवं भी लगी बहुत जगह रेड चली तो जे लिंक थी कौटी आणुची कौन करुच्ची से आम परवर्ती मुहूर्त आपको जन। ए संपर्क में अधिक सूचना देवाई बरगढ़ सहयोगी ब्योमकेश कर आम सहित रहउछंती। ब्योमकेश जितेबाला पार्वण ऋतु चली पुलिस गोटे प्रकार एक्शन मोड को आसी विभिन्न स्थान में चढ़ाऊ करुच्ची ये सफलता जो पुलिस को मिली केतेबेले किभली परिस्थिति रे रैकेट पूरा पड़िछंती पुलिस कब्जारे। देखो तो निश्चित भाव में जब कह बरगढ़ पुलिस को गोटे बड़ सफलता मिली एवं बरगढ़ पुलिस जो हिसाब से विभिन्न जो थाना रही थाना अधिकारी मान पूर्व सूचना देता और बरगढ़ एसपी को जो निर्देश क्रम में विभिन्न थानार जो पुलिस माने रही सजग रही जो माने निशा व्यापार कर जो बेआईन निशा कारबार कर नजर रही गतिविधि पार्वण ऋतु समय नजर रखुले किभली भाव में से धरवे से प्रयास जारी रखते आज गोटे बड़ सफलता मिली बोले कहले अत्युक्ति हम ना। जो हिसाब से बरगढ़ पुलिस वर्तमान पर्यंत जदि कहबा ताले छत्तीसगढ़ राज्य ठारू आरंभ करी ओडिशार विभिन्न जिल्लारो प्राय 15 जन अभियुक्तों को गिरफ्त करिवारे सफल होईछि एवं समानको ठारू माने 5टी देसी पिस्तल जबत करिछि एवं 1500 बोतल कफ सिरप जहार आनुमानिक मूल्य प्राय 3 लाख रु ऊर्ध्व हेबो एवं 20टी जीवंत गुली 3टी फुटा गुली एवं 5टी चारिचकिया गाड़ी और 50 निशा इंजेक्शन से जबत कर जो हिसाब से कह जो माने रही वर्तमान 5टी टीम गठन कराई आहरी किभली भाव में अधिक से तदंत जारी रखिंट किभली भाव में अधिक रु अधिक जो निशा व्यापारी रही किभली भाव में पुलिस गिरफ्त कर केउठू ये निशा औषध आणुंट एवं केउ स्थान में निशा व्यवसाय कर किभली भाव में गिरफ्त करा किभली भाव में गतिविधि को लक्ष्य कर नजर रखी जो बरगढ़ जिला कथा जदि कहबा बरगढ़ अताबीरा सदर थाना बरगढ़ टाउन पुलिस पद्मपुर पुलिस समस्ते मिलित चढ़ऊ कर जारी रखिंट निश्चित भाव में कहीपर आगामी दिन में बड़ सफलतार आशा रखी बरगढ़ एसपी आमको सूचना दूसरे निहाती भाव में ब्योमकेश तेज ब्योमकेश जहाँ तथ्य आप रखुंट एपर्यंत ये सूचना मिल पारि नाही जे एते मात्रा रे कफ सिरप एमाने केउठारु आणुथिले केउ स्थान को चालान सब करा जाउथिला ए बाबत रे आसी नाही स्पष्ट सूचना। तेबे 15 जन को भितरे किंगपिन रहुछि ना एबे भी किंगपिन पुलिस पंझा को आसी नाही। तो निश्चित भाव में कहीपर जो छत्तीसगढ़ 3 जन को पुलिस गिरफ्त कर जहाँ तथ्य उगाड़ी जे छत्तीसगढ़ अंचल किसी निशा औषध बरगढ़ को आसूची एवं भद्रक भद्रक केन्द्रापड़ा कटक जो 3 जन युवक रही निशा औषध बरगढ़ को सप्लाय कर दुईटी जो टीम प्रथम गठन कराइला से दुईटी टीम वर्तमान सफलता हासिल कर आखि आगे रखिक वर्तमान बरगढ़ एसपी प्रहलाद साई मीना जहाँ सूचना दौले जे आउरी 5टी टीम गठन कराई किभली भाव में
ସେମାନେ କେଉଁଠାରୁ ଏ କଫ୍ ସିରପ ଆଣୁଛନ୍ତି ଏବଂ କେଉଁଠି ପ୍ରସ୍ତୁତି କରାଯାଉଛି Okay. ଏବଂ ଏ କଫ୍ ସିରପ ରେ କିଛି ଅପମିଶ୍ରିତ ରହିଛି କି ନାହିଁ ତା ଉପରେ ମଧ୍ୟ ନଜର ରଖିଛନ୍ତି। ନିହାତି ଭାବରେ ଆପଣ ମଧ୍ୟ ଖବର ଉପରେ ନଜର ରଖନ୍ତୁ ବ୍ୟୋମକେଶ ପରବର୍ତ୍ତୀ ସମୟରେ ବାବଦରେ ଅଧିକ ତଥ୍ୟ ଆମେ ଆପଣଙ୍କ ଠାରୁ ନେବୁ ବହୁତ ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ ବ୍ୟୋମକେଶ କର ବରଗଡ଼ରୁ ସହଯୋଗୀ ରହିଥିଲେ ଯେ ଖବରକୁ ନେଇ ଅଧିକ ସୂଚନା ରଖୁଥିଲେ।